केक या चीज केक का बैटर ओवर मिक्स करने से क्या होता है, चलिए आज मैं आपको बता देता हूँ। अस्सलाम वालेकुम, दिस इज तंजील फारूक। आई होप यू आर डूइंग ग्रेट। ओवर मिक्सिंग से बैटर में ज्यादा एयर और ग्लूटेन डेवलप हो जाता है। पॉइंट नंबर 2, इस वजह से केक का टेक्सचर सॉफ्ट और स्मूथ के बजाय टफ या रबरी हो सकता है। पॉइंट नंबर 3, चीज केक में ओवर मिक्सिंग से बेकिंग के बाद क्रैक्स भी आ सकते हैं, इसलिए बैटर को तब तक मिक्स करो जब तक इंग्रेडिएंट्स कंबाइन हो जाए। ज्यादा मिक्स मत करो।